सो हेलो गाइस, आप लोग जानते होंगे ये सर्कल लाइन जो है पाइप फिटिंग के काम में लगता है। आप देख सकते हैं ओडी ओडी कट रहा है, यहाँ पे सब बनता है। अब लोग देखते रहिए कैसे माल को पूरा कंप्लीट बनाते हैं हम लोग। जो पाइप फिटिंग में लगाते हैं आप लोग देखे होंगे कभी कभी। जो जो देखे हैं अपना कमेंट बॉक्स में अपना नाम ज़रूर बताना। तो गाइस देखते हैं कि क्या होता है। देखो भाई, ओडी कट गया है, अब आएगा फ्रेश होगा, ये पूरा माल फिनिश होगा। अब देखते हैं आप लोग। भाई भाई के चैनल को सब्सक्राइब करना जरूर। भाई भाई नया चैनल बनाया है आपका भाई। देख सकते हैं आप लोग माल कैसे तैयार हो रहा है। देखो भाई, चौक मारा जा रहा है। अब इसके बाद ड्रिल होगा, माल पूरा ड्रिल करेंगे, उसके बाद तेल करेंगे, बंडल करेंगे, उसके बाद माल गाड़ी में लोड होके चला जाएगा। हो गया भाई, माल ये ड्रिल हो गया, अब गाड़ी में लोड होकर चला जाएगा। देख सो आप हेलो गाइस, आप देख सकते हैं कितना माल बन चुका है। यहाँ पे पूरा दिन का माल है। देखो सब बन के रखा गया है, ये सब तेल हुआ है, तेल बंडल हो चुका है।